हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाया हूँ भुवन बाम के साउंड इफ़ेक्ट। जी हाँ दोस्तों, बीबी के वाइन ऑफिशियल चैनल के जो भी साउंड इफ़ेक्ट यूज़ करे जाते हैं उस चैनल पे, तो वो सभी साउंड इफ़ेक्ट्स मैं आपके लिए लेके आया हूँ। अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक किसकी है? मेरी दूसरी वीडियो की है, जहाँ पर आपको वो साउंड इफ़ेक्ट्स मिलेंगे, और मेरे दूसरे चैनल की है। तो प्लीज़ गाइस, मेरी वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा उस चैनल पर, और उस चैनल को भी जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बस जाइए और डाउनलोड कर लीजिए, हाई क्वालिटी में है, बिल्कुल HD साउंड इफ़ेक्ट्स हैं बीबी के वाइन्स के। तो आप जा सकते हैं और सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा उस चैनल को। तो बस मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।